हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम मड में से बहुत सारे टॉयज निकालने वाले हैं और हमने ये क्या निकाला है, बहुत ही रंग बिरंगा स्कूटर है। वाह, ये स्कूटर देखने में कितना प्यारा है, कितना कलरफुल है। इसका येलो और रेड कलर कॉम्बिनेशन तो बहुत ही कमाल का है। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोगों को भी अच्छा लग रहा होगा, मुझे उम्मीद है। चलो चलो जल्दी से इसको बकेट के अंदर डाल देते हैं और अगला टॉय मड के अंदर से निकालते हैं। मड के अंदर खेलना बेसिकली मुझे तो वैसे बहुत पसंद है। अभी ये क्या है, जेसीबी। ओ माय गॉड, ये जेसीबी मड में कितनी प्यारी लग रही है। वाह, ये देखने में कितनी सुंदर लग रही है। ओ माय गॉड, वाह, इसके कलर कितने प्यारे प्यारे हैं। येलो कलर बेसिकली बहुत ही प्यारा कलर होता है। ओ माय गॉड, ये कितनी अच्छी लग रही है देखने में। वाह, कंस्ट्रक्शन के लिए वर्क में आती है, जो रोड बनता है या घर बनते हैं तो उसके लिए बहुत ही ज्यादा उपयोगी होती है। प्यारे प्यारे दोस्तों, जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए, कंजूसी कोई नहीं होनी चाहिए। अभी चलो मड के अंदर से दूसरा टॉय निकालते हैं। ये क्या है? ओ वाह, ये तो आरटीवी ट्रक है। चलो जल्दी से इसको वॉश कर लेते हैं। वॉश करने पे इसके कलर को देखेंगे कि इसके कलर्स कितने प्यारे हैं। ओ माय गॉड, इसके कलर्स तो बहुत ही प्यारे हैं। वाह, इसको वॉश करने पे तो काफी अच्छा लग रहा है, देखने में भी काफी प्यारी सुंदर लग रही है आरटीवी। वाह, ओए माय गॉड, ये तो आरटीवी कार कितनी कमाल की है। ये ज्यादातर डेजर्ट एरिया में चलाने को मिलती है, डेजर्ट में चलती है क्योंकि इसके व्हील्स ना काफी पावरफुल होते, बड़े होते हैं। अभी मड में से क्या निकालते हैं? वो इको ट्रक। वाह, ये तो मिनी ट्रक है। इस मिनी ट्रक को देखते हैं ये कैसा लगेगा। वाह, ये मिनी ट्रक तो काफी कमाल का लग रहा है। ओह, गार्बेज ट्रक है ये तो। वाह, सिटी की जितनी भी गंदगी वगैरह होती है ना, इस गार्बेज ट्रक में रख के ले जाते हैं दूसरी जगह पे डंप करने के लिए। वाह, या रिसाइकिल डंप स्टोर होता है, वहां पे ले जाते हैं। ये देखने में कितना ज्यादा प्यारा है और इसके जो कलर्स है ना, कितने ज्यादा कमाल के हैं। वाह, मुझे तो ये बहुत पसंद आया। आप लोगों को भी जरूर पसंद आया होगा, मुझे पता है, क्योंकि आपकी सोच ना मेरी सोच बहुत मिलती है। वाह, अभी ये क्या है? ओ प्लेन। ओह माय गॉड, ये तो छोटा प्लेन है, लेकिन आर्मी के पास ना इससे भी बड़े बड़े प्लेन होते हैं, क्योंकि ना उनको ना आर्मी के जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो ना एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने के लिए होते हैं। और ये तो गुड्स इक्विपमेंट वाला प्लेन लग रहा है, बहुत बड़ा होता है ये तो। इस टॉय सेक्शन में छोटा है लेकिन पैसे बहुत बड़ा ट्रेन होता है। वाह, कार्गो शिप कहते हैं ना, इसको कार्गो प्लेन कहते हैं, वो टाइप का होता है ये। वाह, अभी क्या निकालने वाले इसके अंदर से हम? वो इको ट्रक, ये मिनी ट्रक है भाई। वाह, मड के अंदर कितना प्यारा लग रहा है। चलो जल्दी से इसको भी वॉश कर लेते हैं, जल्दी से वाटर के अंदर वॉश कर लेते हैं और देखते हैं कि ये कितना प्यारा है। हालांकि इसका कलर व्हाइट और ओ माय गॉड, ये कितना कलर प्यारा लग रहा है। वाह, ओ माय गॉड, इतना प्यारा। ये वाटर कैनन है। वाटर कैनन ना जब भी कभी आंदोलन वगैरह होते हैं तो उस समय भीड़ को, जो भीड़ होती है, क्राउड होता है ना, उसको तितर बितर करने के लिए होती है। वाह, ये तो वाकई में कमाल का ट्रक है। ओ वाटर कैनन, वाटर कैनन तो वाकई में मजेदार है। और इसके व्हील्स देखो, व्हील्स भी कितने प्यारे लग रहे हैं। वाह, चलो उसको बकेट के अंदर डाल देते हैं और जल्दी से अगला टॉय के अंदर से निकालते हैं। ये क्या है? ये भी मिनी ट्रक है। ओ ओ माय गॉड, ये मिनी ट्रक, ये मिनी ट्रक तो बड़ा कमाल का है। ओ, इसके तो कलर भी कितने प्यारे लग रहे हैं। वाह, ये वॉश करने पे कितना प्यारा लग रहा है। ओ गार्बेज ट्रक, ओ माय गॉड, ये गार्बेज ट्रक कितना कमाल का है। ये गार्बेज ट्रक भी इसीलिए होता है कि हमारे जो सिटी का जो कूड़ा कचरा होता है या हमारे गांव देहात में जो कूड़ा कचरा होता है वहां से उठा करके डंप करने के लिए कुछ कूड़े कचड़े को ले जाते हैं, वेस्टेज को ले जाते हैं, उसके लिए इसका इस्तेमाल होता है। वाह, कितना प्यारा है। प्यारे प्यारे साथियों, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जल्दी जल्दी जल्दी, टाइम वेस्ट नहीं करना है, जल्दी से सब्सक्राइब करो, जल्दी से जल्दी। ओह, मॉन्स्टर एनिमल, ये तो क्रोकोडाइल है। वाह, मुझे बहुत डर लगता है इससे, दूर रहो, इससे दूर रहो, इससे दूर रहना चाहिए क्योंकि क्रोकोडाइल है, बहुत डेंजरस होता है। ओ माय गॉड, ये येलो कलर में लेकिन कितना प्यारा लग रहा है डेंजरस लेकिन कितना प्यारा लग रहा है। ओ, इसके टीथ भी कितने बड़े बड़े हैं। वाह, ओ माय गॉड, बहुत डेंजरस क्रोकोडाइल है ये तो। वाह, ओ माय गॉड, चलो चलो चलो, इसको भी जल्दी से रख देते हैं, इसको भी जल्दी से रख देते हैं इसके अंदर। और अभी देखते हैं क्या है। ओ, ये तो फॉर्मूला कार है। ओ माय गॉड, फॉर्मूला रेसिंग कार है ये तो। ओ माय गॉड, फॉर्मूला रेसिंग कार,
ये फार्मूला रेसिंग कार कितनी कमाल की है। ओह माय गॉड, फार्मूला रेसिंग कार रेड और येलो कलर के कॉम्बिनेशन में कितनी बढ़िया लग रही है। वाह, मुझे तो ये बहुत पसंद आई। ओह माय गॉड, ये फार्मूला रेसिंग कार से ना रेसिंग होती है, और रेसिंग क्या जबरदस्त होती है, क्या मस्त रेसिंग होती है। अभी ये क्या है, ये लैम्बोर्गिनी कार है, लैम्बोर्गिनी। ओह, ये लैम्बोर्गिनी लग रही है, हुराकेन। ओ माय गॉड, ये तो लैम्बोर्गिनी है। ये भी बहुत फास्ट चलती है और ये काफी कॉस्टली होती है। इसको चलाना, ये तो स्टेटस सिंबल की बात होती है, किसी पे जो लैम्बोर्गिनी होती है ना उसका स्टेटस बहुत हाई होता है फाइनेंशियली। ओ माय गॉड, इसका कलर भी कितना प्यारा लग रहा है, पैरेट कलर है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। वाह लैम्बोर्गिनी, ओ माय गॉड। अभी क्या है ये क्या है, ये भी मिनी ट्रक है। इसको वॉश कर लेते हैं फटाफट से, तभी मालूम पड़ेगा प्रॉपर तरीके से, एग्जैक्ट तरीके से ये बेसिकली क्या है। इसको जल्दी से वॉश कर लेते हैं। प्यारे प्यारे साथी, जो तक इसको मैं वॉश कर रहा हूँ तब तक आप क्या करिए, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओ माय गॉड, ये तो गार्बेज का ट्रक है, ये गार्बेज ट्रक है। लेकिन इसकी टंकी कहाँ गई, इसकी टंकी नहीं है। ओ माय गॉड, टंकी कहाँ गई इसकी। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड।